माय व्यूअर्स, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? सब अच्छे हैं, खैरियत से हैं? अच्छा, आप लोग कह रहे होंगे कि ये पिंजरा क्यों खाली है। भाई, ये पिंजरा यूं खाली नहीं है, ये जल मेरे पास है। ये जल मेरे पास है। फिर देखें, इसको गरमाइश हुई हुई है और इसने मुंह खोला हुआ है। और आप लोग बोलते होंगे सलमान भाई पहले खुद ट्राई करता है फिर लोगों को बताता है। ये दूसरी दफ़ा है जो इस मेरी जल को अटैक हो गया दोबारा गरमाइश का। ठीक है, गरम खुराक का। तो आप लोगों के सामने देखें, ये मैंने डाला हुआ है, सही है। तो आप लोग खुद ही देखेंगे कि ये मैंने कितने जितना टीडे से ज़रा सा बड़ा काटा हुआ है। खैर, ये टीडे इसको मैं अभी पतला करके, यानी इसको मैं दो हिस्सों में, यानी आधे इंच का, ये 1 इंच का है, इसको आधे इंच का करके और ये मैं इसको खिलाऊंगा खैर से। तो आप लोगों को बताना चाह रहा था कि ये देखें, ये वाइट कलर का पेशाब कर रही थी, जैसे आप देखें अभी इसने ताज़ा पॉटी की है। ठीक है, बिल्कुल ताज़ा पॉटी की है। और देखिए केज में इसके वाइट कलर की पॉटी और मुंह इसका पका हुआ है। ठीक है, खुद अंदर भी गरमैश करिए। और दूसरा दिन है, इसने खुराक नहीं की है बिल्कुल। अभी इसने इस केज के ऊपर भी, यहाँ नहीं, यहाँ पे बेड शीट के ऊपर भी इसने पॉटी की है, लेकिन नज़र नहीं आ रही वाइट कलर की। तो भाई मेरे बस इसका ये एक ही इलाज है, जब ये खुराक ना करे, मुंह खोले, गरमाइश इसको लगे, तो समझ जाएं कि इनका मुंह पका हुआ है। समझ पड़ी? अब देखें, मेरी वो दो झोले पड़ी हुई हैं आप लोगों के सामने, उनको भी मैंने पनीर खिलाया है, सेब डाला हुआ है, सेब लगाया हुआ है। देखें, सेब लगा हुआ है आप लोगों के सामने। और बस इसकी फिर ये मेरा वो पट है जो मैंने मुहर्रम से 2 दिन पहले वो ब्लैक सूट में, जिसके ऊपर मैंने मौला अली अलैहिस्सलाम का, जिस वीडियो में बैकग्राउंड में जो है ब्लैक कलर का सूट है और मौला अली अलैहिस्सलाम का कोल लगा हुआ है सामने बैकग्राउंड पे। ठीक है, तो ये अब देखें, ये मैं इसको खिलाऊंगा। अब मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को ये मैं बताऊँ खिलाकर ये इसको कैसे खिलाना है। ठीक है ना? तो अब आप लोग देख रहे हैं ये जल बैठ गई है। ठीक है, ये देखें, अभी ज़रा सा इसने पेशाब ज़रा सा सही किया है, कब्ज़ हो गई थी। देखें, बिल्कुल ऐसा कर रहा था पॉटी। ये देखें, ये अभी इसने फ्रेश पॉटी की है। हालांकि इससे पहले मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसको मैंने ये खिलाया है, तो ये अंदर से ज़रा सा सही हो गया है। तो गरमाइश की वजह से इनको कब्ज़ भी हो जाती है। ठीक है, तो अब आप लोग देखें, ये भाग गई। अब आप ये देखेंगे, ये मैंने पकड़ा हुआ है। ठीक है, अब आप ये लोग देखें, ये मैं इसको खिलाऊंगा खूब मज़े से, इस तरीके से मुंह खोल के इसका। ये खाता है, इसको साबत साबत टीडा ये लोग निगल जाते हैं। ये तो इनके लिए कुछ भी नहीं है। ठीक है ना? ये तो इनके लिए कुछ भी नहीं है। अब कुछ नहीं खा सकती। अब ये देखें, माचिस की तीली के साथ मैंने ज़रा सा नीचे कर दिया, नीचे तक ले गया। ठीक है, ये खुद ही खाएंगे, खुद ही निकलेंगे। अभी ये देखा ना आप लोगों ने, थोड़ी देर पहले पॉटी इसने किसा की थी और अब किसा की है। तो भाई सलमान भाई पहले ख़ुद वो ट्राई करता है, फिर बाद में दूसरे लोगों को बताता है कि यार ये काम ऐसा करो, ऐसे करो, और फिर आप लोगों को इंशाल्लाह पता चलेगा। ये देखें, ये इंशाल्लाह आप लोग देखेंगे, ये इसकी पॉटी भी सही हो जाएगी, सब कुछ खैर से सही हो जाएगा। ये पॉटी मैं कर रहा हूँ इसकी साफ़, बिल्कुल। देखें, इस तरह फेंक रहा था ना कि ना ही पूछें, यानी बिल्कुल वाइट कलर का पानी। अब वो वाइट कलर का पानी नहीं है, गरमैश सारी निकल गई इससे। ठीक है ना? तो आप खैर से इस्तेमाल कर लिए। ये गरमैश के साथ ही इनको जो है वो होती है, गरमैश के साथ ही इनको क्या कहते हैं,